दोस्तों हमने इसके पहले जो है इसका अनबॉक्सिंग वीडियो हमने आपको दिखाया था और ये जो है इसकी पैकिंग थी और आप सभी के रिक्वेस्ट पे आपने कहा था कि इसका जो है ऑडियो क्वालिटी बताइए कैसा है। तो आज हम आपको ऑडियो क्वालिटी इसकी दिखाने जा रहे हैं। तो अभी जो है माइक मेरे पास है और जो रिकॉर्डिंग हो रही है डायरेक्ट हम अपने मोबाइल कैमरे से रिकॉर्ड कर रहे हैं। मेरा मोबाइल का जो मॉडल है वो है गैलेक्सी S22 प्लस। तो वैसे भी इस फ़ोन की ऑडियो क्वालिटी काफ़ी अच्छी है, फिर भी हम आपको इसका ऑडियो क्वालिटी दिखाते हैं कि इस माइक से ऑडियो क्वालिटी कैसी आती है। तो ये हमने इसको ऑन कर लिया है और इसको हम अब अपने कैमरे के साथ लगाने वाले हैं। तो ये मेरा जो है रिसीवर है और ये आपका ट्रांसमीटर है। तो ट्रांसमीटर को भी हम ऑन कर लेते हैं। तो ट्रांसमीटर भी हमारा ऑन हो गया है। अब हम इसको कनेक्ट कर लेते हैं। अभी हमने यहाँ पे ANC लेवल जो है ऑन नहीं किया है, नॉर्मल मोड में ही है। तो इसको हम कनेक्ट करके आपको आवाज़ दिखाते हैं इसकी। तो अब यह वीडियो जो है माइक के थ्रू रिकॉर्ड हो रहा है और माइक हमने यहाँ पे क्लिप कर लिया है और अभी हमने ANC को इसके ऑन नहीं किया है। लाइव मोड। अब हमने इसका ANC लेवल ऑन किया है और सबसे लोवेस्ट लेवल पे है। तो आपको अंदाज़ा लग रहा होगा कि हमारी आवाज़ में क्या चेंज आया है। और अभी हमारे कमरे में फ़ैन भी चल रहा है, तो उसकी भी थोड़ी सी आपको जो है नॉइज़ मिल रही होगी इसके पहले। और अब हमने जब ANC ऑन किया है तो अब इसमें नॉइज़ लेवल थोड़ा सा कम आएगा। अब हम आपको ANC का लेवल बढ़ाते हैं। इसमें ANC के 4 लेवल दिए गए हैं, तो इसको हम बढ़ाते हैं। ये हमने सेकंड लेवल पे किया हुआ है ANC का लेवल, तो इससे आपको आइडिया लग रहा होगा आवाज़ का। और अब हमने अब थर्ड लेवल ANC का ऑन कर दिया है और अब हम फोर्थ लेवल पे, तो ये चौथा लेवल हमने ANC ऑन कर दिया है। तो जैसे जैसे लेवल हाई करते हैं थोड़ी बहुत आवाज़ की क्वालिटी में कमी ज़रूर होती है। और अब हम इसको ऑफ़ कर दिए हैं। अब इस लेवल पे हमने ANC को बिल्कुल ऑफ़ कर दिया है, तो अब आप अंदाज़ा लगा सकते हैं इसकी क्वालिटी क्या है। साथ में से इको फंक्शन भी दिया गया है, तो अब हम इको ऑन करके दिखाते हैं। ये हमारा इको ऑन हो गया है, सबसे लोवेस्ट लेवल पे इको ऑन है। तो इसमें काफ़ी ज़्यादा आवाज़ में चेंजेस आपको देखने को मिलेंगे। इसमें इको का भी 4 लेवल दिया गया है। पहला लेवल हमने ऑन किया है और अब हमने दूसरा लेवल इको का ऑन किया है। तो आप ध्यान से सुनिए, ये सेकेंड लेवल है। अब हमने इको का थर्ड लेवल ऑन किया है। तो तीसरे लेवल पे आवाज़ में क्या चेंजेस हैं ये आप फील कीजिए। और अब हमने चौथे लेवल का यानी कि हाईएस्ट जो इको लेवल है उसको हमने ऑन किया है। तो ये 4 इको के लेवल है। अब हम इको मोड ऑफ कर देते हैं। अब हमने इको मोड ऑफ कर दिया और ANC पहले से ही ऑफ है। तो इससे आपको आइडिया लग रहा होगा इस वीडियो में कि इस माइक की ऑडियो क्वालिटी क्या है। हालांकि इसमें जो है 3 मोड दिए गए ऑडियो का। एक तो है डायरेक्ट ऑडियो का, दूसरा है वीलॉग मोड। तो वीलॉग मोड में ऑटोमेटिकली जब हम ऑन करते हैं तो इसका ANC ऑन हो जाता है। और जो तीसरा कैराओके मोड है, यानी कि अगर हम सिंगिंग करना चाहते हैं मोबाइल से कनेक्ट करके, तो उसमें कैराओके मोड काम करता है। साथ में इसमें एक इंटरनल रिकॉर्डिंग का भी ऑप्शन है। तो इंटरनल रिकॉर्डिंग के लिए यहाँ पे आपको माइक्रो SD कार्ड स्लॉट दिया गया है, जिसमें आप 32 GB का इंटरनल मेमोरी सपोर्ट है। आप इसमें जब इंसर्ट करेंगे तो इसकी इंटरनल ऑडियो रिकॉर्डिंग ऑन हो जाती है। तो करेगी कैसे हम आपको दिखा देते हैं। अभी ये मेरा ऑफ है, जो दूसरा वाला माइक है, तो इसको हम ऑन कर लेते हैं। देखिए ऑन हो गया और ऑन होते ही ऑटोमेटिक ये पेयरिंग मोड में चला जाता है। तो अभी कोई लाइट ब्लिंक नहीं कर रहा है, तो अभी इसमें इंटरनल रिकॉर्डिंग ऑन नहीं है। अब इंटरनल रिकॉर्डिंग ऑन करने के लिए जो ये वाला बटन है, इसको हमको एक बार प्रेस करना होगा। अब देखिए ये बहुत धीमे धीमे ब्लिंक कर रहा है। तो धीमे धीमे ब्लिंक करने का मतलब इसकी ऑडियो रिकॉर्डिंग ऑन की हो चुकी है। और अगर इसको मॉनिटर करना चाहें तो इसमें टाइप C पोर्ट है। इसके साथ आपको एक ईयरफोन भी आता है टाइप C का। तो आप जब इसमें कनेक्ट करेंगे तो आप इसकी डायरेक्ट ऑडियो मॉनिटरिंग भी इसमें कर सकते हैं। तो इस टाइप C के ईयरफोन के माध्यम से आप इसकी ऑडियो मॉनिटरिंग कर सकते हैं। आप इसमें 2 ईयरफोन आते हैं टाइप C वाले, दोनों अलग अलग माइक के लिए, जिसमें आप डायरेक्ट इसको कनेक्ट करके मॉनिटर कर सकते हैं।
इंटरनल रिकॉर्डिंग ऑफ करने के लिए आपको फिर से यही प्रेस करना होगा। प्रेस करने के बाद ये जो लाइट है कॉन्स्टेंट जलने लगेगी, जिसका मतलब है इसकी इंटरनल रिकॉर्डिंग ऑफ हो गई है। तो इसी बटन से ऑन ऑफ होता है। ऑडियो गेन के लिए यहाँ पे नॉब दिया गया है, जो राउंड नॉब है ये ऑडियो मॉनिटरिंग के लिए है। जब हम इसको ऊपर की तरफ ले जाते हैं ऐसे ऊपर की तरफ, तो ये ऑडियो गेन को बढ़ाता है, और जब नीचे करते हैं तो ऑडियो गेन को कम करता है। तो आप अपने अकॉर्डिंग जो है जैसा आपके आसपास का माहौल है उसके हिसाब से ऑडियो गेन या कम कर सकते हैं। तो ये था आप सबके सामने एक इसका छोटा सा रिव्यू, और हमने ऑडियो क्वालिटी आपको इसके माध्यम से दिखा दिया है। और निश्चित रूप से इसकी ऑडियो क्वालिटी अन्य माइक की तुलना में काफ़ी अच्छी है। और इसी फीचर्स में अगर आप किसी बड़ी कंपनी की लेते हैं तो आपको कम से कम 20 से 25 हज़ार खर्च करने पड़ते हैं, लेकिन इसमें केवल आपको जो है 7 से 8 हज़ार के बीच में आ जाएगा। तो कैसा लगा इसका ऑडियो क्वालिटी आप कमेंट बॉक्स में हमें बता सकते हैं, और ऐसे ही हम आप सबके लिए अनबॉक्सिंग रिव्यू लेते रहेंगे। तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। थैंक यू।